ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ, ਨਮਸਕਾਰ ਅਦਾਬ। ਮੈਂ ਤੁਹਾਡਾ ਗੁਰਲਾਲ, ਫੇਰ ਹਾਜ਼ਰ ਓਪਨ ਪਲੈਟਫਾਰਮ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਲੈ ਕੇ ਜਸ ਟੀਵੀ ਤੇ। ਦਰਸ਼ਕੋ, ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਰੂਬਰੂ ਹੁੰਦਾ ਟਿਊਜ਼ਡੇ, ਵੈਂਸਡੇ, ਥਰਸਡੇ ਸ਼ਾਮ ਨੂੰ 9 ਵਜੇ ਪੈਸੀਫਿਕ ਟਾਈਮ ਲੈਥਰਮ ਸਾਡੇ ਕੈਲੀਫੋਰਨੀਆ ਸਟੂਡੀਓ ਤੋਂ। ਦਰਸ਼ਕੋ, ਮੈਂ ਕੱਲ੍ਹ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਅੱਜ ਤੱਕ ਬਹੁਤ ਕੁਛ ਨਵਾਂ ਵਾਪਰ ਗਿਆ। ਬੜੇ ਉੱਭਰਦੇ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਇਸ਼ੂਜ਼ ਹੈਗੇ ਆ, ਪਰ ਆਪਣੇ ਨਾਲ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਹੀ ਪਿਆਰੇ ਗੈਸਟ, ਜਿਹੜੇ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਗੈਸਟ ਜਿਹੜੇ ਜੁੜ ਗਏ ਨੇ ਇੰਡੀਆ ਤੋਂ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਤਾਰੂਫ ਮੈਂ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰਾਊਂਗਾ। ਪਹਿਲਾਂ ਦੱਸ ਦੇਵਾਂ ਕਿ ਇਹ ਪਹਿਲੇ MLA ਨੇ ਰਾਜਸਥਾਨ ਤੋਂ, ਬਾਦਰਾ ਕਾਂਸਟੀਚੁਐਂਸੀ ਤੋਂ ਇਹ ਪਹਿਲੇ MLA ਨੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਕਾਨੂੰਨ, ਜਦੋਂ ਇਹ ਖੇਤੀ ਕਾਨੂੰਨ ਆਏ ਸੀ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ, ਕਾਂਗਰਸ ਤੋਂ ਵੀ ਪਹਿਲਾਂ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਰਾਜਸਥਾਨ ਵਿਧਾਨ ਸਭਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਦਾ ਜੋ ਹੈ ਵਿਰੋਧ ਕੀਤਾ ਸੀ, ਔਰ ਵਿਰੋਧ ਦਰਜ ਵੀ ਬੜੇ ਧੜੱਲੇਦਾਰ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਕੀਤਾ ਸੀ। ਮੇਰੇ ਕਹਿਣ ਤੋਂ ਭਾਵ ਸਾਡੇ ਬਹੁਤ ਹੀ ਮਾਣਯੋਗ ਭਾਦਰਾ ਤੋਂ CPIM ਦੇ MLA ਵਿਧਾਇਕ ਭਾਦਰਾ ਕੰਸਟੀਚੁਐਂਸੀ ਤੋਂ ਸ਼੍ਰੀ ਬਲਵਾਨ ਪੂਨੀਆ ਜੀ ਸਾਨੂੰ ਜੁਆਇਨ ਕਰਨਗੇ, ਅਤੇ ਤੁਸੀਂ ਜੋ ਹੈ ਜੋ ਵੀ ਕੁਐਸਚਨ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਜ਼ਰੂਰ ਸਾਂਝਾ ਕਰਿਓ। ਪਹਿਲਾਂ ਆਪਾਂ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਸਵਾਗਤ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਬਲਵਾਨ ਪੂਨੀਆ ਜੀ ਦਾ। ਰਾਮ ਰਾਮ ਸਾਹਿਬ। ਨਮਸਕਾਰ ਜੀ। ਨਮਸਕਾਰ, ਨਮਸਤੇ, ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ। ਰਾਮ ਰਾਮ ਸਾਹਿਬ, ਨਮਸਕਾਰ, ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਸਰ। ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਸਵਾਗਤ ਹੈ ਆਪਕਾ ਹਮਾਰੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਓਪਨ ਪਲੈਟਫਾਰਮ ਮੇਂ। ਆਪਨੇ ਟਾਈਮ ਨਿਕਾਲਾ, ਆਪਕਾ ਪਹਿਲੇ ਹਮ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰ ਦੇਤੇ ਹੈਂ, ਫਿਰ ਕੁਐਸਚਨ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਤੇ ਹੈਂ ਆਪਸੇ। ਆਪ ਬਤਾ ਦੀਜੀਏ ਕਬ ਆਪ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਗੇ। ਬਿਲਕੁਲ ਬਿਲਕੁਲ ਸਾਹਿਬ, ਕਰੀਏ, ਧੰਨਵਾਦ ਜੀ। ਪੁਨੀਆ ਸਾਹਿਬ, ਪਹਿਲੇ ਤੋਂ ਮੈਂ ਆਪਸੇ ਅਫਸੋਸ ਜ਼ਾਹਿਰ ਕਰਨਾ ਚਾਹਤਾ ਹੂੰ ਕਿ 200 ਸੇ ਉੱਪਰ ਕਿਸਾਨ ਜੋ ਹੈ ਇਸ ਕਿਸਾਨ ਅੰਦੋਲਨ ਮੇਂ ਜੋ ਹੈ ਸ਼ਹੀਦੀਆਂ ਪ੍ਰਾਪਤ ਕਰ ਚੁੱਕੇ ਹੈਂ, ਔਰ ਬਹੁਤ ਹੀ ਨਮਨ ਆਖੋਂ ਸੇ ਸ਼ਰਧਾਂਜਲੀ ਹੈ ਸਰ ਉਨ ਸਾਰੇ ਕਿਸਾਨੋਂ ਕੋ, ਔਰ ਉਸਕੇ ਬਾਅਦ ਹਮ ਚਲਤੇ ਹੈਂ ਸਰ। ਬਿਲਕੁਲ ਸਾਹਿਬ, ਜੋ ਜੋ ਸ਼ਹਾਦਤੇ ਦੀ ਹੈ ਅਹਿੰਸਾਤਮਕ ਅੰਦੋਲਨ ਮੇਂ, ਇਹ ਆਜ਼ਾਦੀ ਕੇ ਅੰਦੋਲਨ ਕੇ ਬਰਾਬਰ ਕਾ ਅੰਦੋਲਨ ਹੈ। ਇਸਮੇ ਆਰਥਿਕ ਆਜ਼ਾਦੀ ਕੀ ਲੜਾਈ ਜਨਤਾ ਲੜ ਰਹੀ ਹੈ ਜੀ, ਔਰ ਇਸਮੇ ਤਮਾਮ ਲੋਕ ਜੋ ਸ਼ਹੀਦ ਹੋਏ ਹੈ, ਚਾਹੇ ਵੋ 26 ਜਨਵਰੀ ਕੋ ਪੁਲਿਸ ਕੀ ਗੋਲੀ ਸੇ ਸ਼ਹੀਦ ਨਵਪ੍ਰੀਤ ਹੋ, ਚਾਹੇ ਉਸ ਅੰਦੋਲਨ ਮੇਂ ਸ਼ਾਮਿਲ ਲੋਗੋਂ ਕੀ ਮੌਤ ਕਾ ਸਵਾਲ ਹੋ, ਹਮ ਸਭ ਹਮਾਰੇ ਸ਼ਹੀਦੋਂ ਕੋ ਸਤ ਸਤ ਨਮਨ ਕਰਤੇ ਹੈਂ ਜੀ, ਔਰ ਸ਼ਰਧਾਂਜਲੀ ਅਰਪਿਤ ਕਰਤੇ ਹੈਂ ਆਪਕੇ ਇਸ ਕਾਰਜਕ੍ਰਮ ਜੀ। ਜੀ, ਧੰਨਵਾਦ ਪੁਨੀਆ ਸਾਹਿਬ। ਪੁਨੀਆ ਸਾਹਿਬ, ਜੋ ਬਾਹਰ ਬੈਠੇ ਹੋਏ ਹੈ, ਖਾਸ ਕਰਕੇ ਜੋ ਹਮਾਰੇ ਨੌਰਥ ਇੰਡੀਆ ਸੇ ਹੈ, ਆਪ ਜਿਸ ਏਰੀਆ ਮੈਂ ਰਹਿਤਾ ਹੂੰ, ਹਨੂਮਾਨਗੜ੍ਹ ਜ਼ਿਲ੍ਹਾ ਔਰ ਗੰਗਾਨਗਰ ਜ਼ਿਲ੍ਹਾ ਖਾਸ ਕਰਕੇ ਭਰਾ ਪੜਾ ਹੁਆ ਹੈ, ਔਰ ਪੰਜਾਬ ਤੋਂ ਹੈ ਹੀ, ਆਪ ਜਾਣਤੇ ਹੀ ਹੈਂ, ਸਭ ਕੀ ਆਂਖੇ ਹੈ ਜੋ ਸੁਬਹ ਉੱਠ ਕੇ ਵੋ ਆਪਣੇ ਫੇਸਬੁੱਕ ਅਕਾਊਂਟ ਪਰ ਦੇਖਤੇ ਹੈਂ, ਆਪਣੇ ਯੂਟਿਊਬ ਪਰ ਦੇਖਤੇ ਹੈਂ, ਵੋ ਦੇਖਤੇ ਹੈਂ ਕੋਈ ਨਾ ਕੋਈ ਹੱਲ ਨਿਕਲੇਗਾ। ਅੱਜ 90-91 ਦਿਨ ਹੋ ਗਏ ਹੈਂ ਸਰ, ਅਭੀ ਤੱਕ ਕੋਈ ਹੱਲ ਕੀ ਤਰਫ ਹਮ ਬੜ ਨਹੀਂ ਰਹੇ ਹੈਂ, ਆਪਕੋ ਇਹ ਅੰਦੋਲਨ ਕਿਸ ਤਰਫ ਜਾਤਾ ਦਿਖ ਰਹਾ ਹੈ? ये मांग को लेकर के लड़ने शुरू हुए थे किसान जी, भाई मांग थी कि कृषि के जो तीनों काले कानून आए हैं वो कानून वापस ले सरकार, इसको लेकर के लड़ने शुरू हुए थे, और ये राजनीतिक लड़ाई हो गई है जी। अब ये सिर्फ कानूनों की लड़ाई नहीं बची, ये जिद के खिलाफ एक राजनीतिक लड़ाई है। मोदी जी की सरकार इन कानूनों को थोपना चाहती है जी, और जनता इन कानूनों के खिलाफ खड़ी हो गई जी। तो मैं समझता हूँ जब तक ये काले कानून वापस नहीं होंगे तब तक ये आंदोलन जारी रहेगा, और बहुत मजबूती के साथ आंदोलन आगे बढ़ रहा है, ये जन आंदोलन का रूप ले चुका है जी। जी, आपने अगर सोशल मीडिया में देखा होगा जिस तरीके से वो पहले पंजाब के बारे में बोलते थे कि पंजाब का आंदोलन है, फिर बोले कुछ हरियाणा के लोग हैं जी, फिर बोले कुछ पश्चिमी यूपी के लोग हैं, फिर बोले कुछ राजस्थान के लोग हैं। अब कल राजस्थान में टोडा भीम करौली में मीटिंग थी जिसमें संख्या आप गिन नहीं सकते, पहाड़ी पर इतने लोग थे जी। जी, देखा, मतलब हाँ, मतलब कोई अंदाजा नहीं है जनता का, इतने लोग आए हैं। तो ये एक जन आंदोलन का रूप ले चुका है, जो तानाशाही और बड़े पूंजीपतियों की दलाली करने में मोदी राज व्यस्त है, उसके खिलाफ बहुत बड़ा मूवमेंट बन गया जी। पुनिया साहब, सबसे पहले तो मैंने जब आपने जब विधानसभा में अपना विरोध दर्ज करवाया था, मैंने वो वीडियो देखी और मैंने फॉरवर्ड भी की, दाद देनी बनती है सर, जिस दिलेरी से के साथ आपने उस विधानसभा में अपना जो है विरोध दर्ज करवाया, धन्यवाद करते हैं सभी लोग यहाँ पर भी, अमेरिका में भी, कैनेडा में भी, यहाँ भी बैठे हुए, तो उनका सभी की ये चाहते थी कि आपको कई स्क्रीन पर लिया जाए, तो आपने टाइम निकाला, उसके लिए धन्यवाद। अगला क्वेश्चन मेरा सर ये है कि
आपने खास करके, मैं आपके कॉन्स्टिट्यूएंसी की बात करता हूँ, अगर हम रूरल डेवलपमेंट की बात करें बादरा या नौरगी, खास करके बादरा सिटी में जो आपने मास्टर प्लान लाए हैं और जो संकरे रास्ते बड़े बना रहे हैं, बहुत अच्छा विकास किया, और आपकी जो आने वाला टाइम है जो रह गया है, आप क्या क्या कर रहे हैं सर? हमें आम जनता के सबसे ज़्यादा ज़रूरत इस बात की है कि न्यूनतम ज़रूरतें उनकी शिक्षा, पेयजल, स्वास्थ्य और फसलों में फसल खराब हो जाए तो फसल बीमा, सिंचाई पानी, इन सवालों को लेकर के हम लगातार काम कर रहे हैं। और करोड़ों रुपए की करीब मेरे विधानसभा क्षेत्र में एमएलए कोटे से मैं बात करूं तो मैंने 2.5 करोड़ रुपए की पेयजल की स्वीकृति दी, और अगर जल जीवन मिशन में बात करूं तो मेरे विधानसभा क्षेत्र में 139 करोड़ रुपए की पेयजल की स्वीकृतियां विभिन्न परियोजनाओं में आई हैं। जी सीवरेज का काम कंप्लीट करने में हम लगे हुए हैं। जी और फसल जी बीमा में अगर मैं बात करूं तो लगातार 2018 रबी का, 2019 खरीफ का और 2020 खरीफ का और 2020 रबी का बहुत बड़ी मात्रा में बीमा किसानों के खातों में आया है। करीब मेरी कॉन्स्टिट्यूशन में 40,000 किसानों के खाते में करीब 204 करोड़ रुपए फसल बीमा क्लेम आया, जो सीधा किसान के खाते में रबी 2019-20 की फसल बर्बाद होने पर मिला है। एक बड़ा बड़ा मील का पत्थर साबित हुआ है पूरे जी हिंदुस्तान में, जो जी पिछले 8 साल से फसल बीमा पर हम किसान को जगाने में लगे हुए थे, मजबूती से हम आगे बढ़ रहे हैं। जी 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 पुनिया साहब, थोड़ा सा पीछे हो जाएंगे आप, आपकी पिक्चर क्लियर नहीं। आगे आगे को आगे को आगे को आगे को आगे को हाँ जी हाँ जी, अब ठीक है, अब ठीक है। पुनिया साहब, आपने ये बड़ा विस्तार से बताया कि ये कर रहे हैं, वो कर रहे हैं। मैं आपको राजस्थान बजट सेशन की तरफ लेके जा रहा हूँ। वहाँ पर पहले दिन तो सीएम साहब ने बड़ी शेर व शायरी की, आपने सुनी होगी। एक शेर जो मुझे भी बड़ा अच्छा लगा कि हवाओं ने बहुत कोशिश की लेकिन चिराग अंधेरियों में भी जलते रहे। ये इशारा बीजेपी की, भारतीय जनता पार्टी की तरफ था या सचिन पायलट के खेमे की तरफ था? नहीं, सचिन पायलट जी का तो अभी कोई खेमा नहीं है, जी उस समय था खेमा और बीजेपी के सारे दुस्साहस थे, प्रयास थे, और बीजेपी बड़ी इठला करके बोलती थी कि ये तो आपकी सरकार चंद दिनों की मेहमान है। तो जी जी वो बिल्कुल बिल्कुल चतुराई के साथ और एकजुटता के साथ अशोक गहलोत ने उसका उत्तर दिया था। और मैं समझता हूँ राजस्थान की जनता ये सहन भी नहीं करे कि 7.25 करोड़ जनता पर बाई इलेक्शन थोप दिया जाए या फिर चुनी हुई सरकार को गिरा दिया जाए, तो उस मामले में हमने भी सहयोग किया। कैसे जी जी थोड़ी हो जी जी सकता है कि कुछ किसी चुनी हुई सरकार को आप कैसे गिरा सकते हो? जी लेकिन तो ये जो इशारा सीधा बीजेपी पर था, जी जी बीजेपी को कहीं ना कहीं डांट रहे थे कि आप ऐसा प्रयास नहीं करें। जी अभी आपने देखा होगा पांडुचेरी में जो हुआ और जो मध्य प्रदेश में हुआ उससे पहले, वो सबके सामने। और दूसरी बात, हम तो सच्चाई लोगों के सामने लाना चाहते हैं और आपके माध्यम से बताना चाहते हैं कि कोशिश की है गहलोत साहब ने अपनी तरफ से की सरकार बचाए रखने की। और इस सेशन में आपने कुछ नया देखा सर, गंगानगर डिस्ट्रिक्ट के लिए, हनुमानगढ़ डिस्ट्रिक्ट के लिए? पूरे राजस्थान को जैसे साधने का प्रयास किया गया, कहीं पेयजल को और कहीं सिंचाई। गंगानगर के लिए सरहिंद फीडर का कुछ काम चल रहा है और कुछ और बजट मंजूर किया गया है। इंदिरा गांधी नहर के लिए भी कोई रिलाइनिंग के लिए, मरम्मत के लिए और बजट स्वीकृत किया गया है, कुछ काम चल रहे हैं, टेंडर हो रखे हैं। पेयजल जल जीवन मिशन में भी जो जो गांव बाकी थे उनको जोड़ा जा रहा है, और जी उसके जी बाद सड़कें जो टूटी हुई थी उनको ठीक करने का प्रयास किया है। बाकी हनुमानगढ़ में एग्रीकल्चर कॉलेज मिला है जिला हेडक्वार्टर पर, और गंगानगर में पिछली बार मेडिकल कॉलेज और एग्रीकल्चर कॉलेज मिल गए थे। ये सारी कुछ उपलब्धियां गंगानगर हनुमानगढ़ के लिए हम देख सकते हैं। जी। पुनिया साहब, मैं आपको दोबारा किसान आंदोलन की तरफ लेके जा रहा हूँ। आज जो बॉडी लैंग्वेज है सेंट्रल गवर्नमेंट की तरफ से, जो केंद्र सरकार की तरफ से जो इशारे हैं कि बात भी नहीं करनी है, इसको लमकाया जाए, थकाया जाए, आप इसको देख रहे हो कि कभी आने वाले छोटे टाइम में, थोड़े दिनों में कोई टेबल टॉक यानी कि बैठ के कोई बैठक या वार्तालाप किसानों के साथ होगी? ये इस गलतफहमी में है कि किसान थक जाएगा, जी इसलिए वो चाहते नहीं, उनकी बॉडी लैंग्वेज से नहीं लग रहा कि वो टेबल टॉक करना चाहते। जी जी उनको गलतफहमी, उनको ये लग रहा है कि टीकरी बॉर्डर, सिंघू बॉर्डर और शाहजहांपुर बॉर्डर पर, गाजीपुर बॉर्डर पर अब भीड़ ज्यादा नहीं होगी।
जबकि ये किसान पंचायतों की कामयाबी ये बात कह रही है कि जिस दिन दिल्ली का ऐलान हो गया उस दिन 40 लाख नहीं 50 लाख ट्रैक्टर होंगे, लोग पैदल चल पड़ेंगे। और 100% 100% ये आंदोलन जन आंदोलन का रूप ले चुका है। उनकी बॉडी लैंग्वेज रातों रात ठीक हो जाएगी, झकमरा के उनको ये काले कानून वापस लेने पड़ेंगे। जी। पुनिया साहब, आज भारत बंद का आह्वान है शायद व्यापारियों की तरफ से, उसको किसान संयुक्त किसान मोर्चा और सभी किसानों की तरफ से सहयोग मिल रहा है। सर बड़ी बात यह है कि ऐसा कोई तबका नहीं बचा जो पीड़ित ना हो, ऐसा कोई वर्ग नहीं बचा जो इस सरकार से दुखी ना हो। शेड्यूल कास्ट जो गरीब से गरीब आदमी है, जिसको बाबा साहब भीमराव अंबेडकर के संविधान से अधिकार मिले हुए थे, ये सीधे आईएएस भर्ती करके वो अधिकार छीन लेना चाहते हैं। ये किसानों पर काले कानून ला करके उसकी जमीन हथियाने का काम कर रहे हैं। ये नौकरी बंद खत्म करके नौजवान का रोजगार छीन लेना चाहते हैं। ये बड़े एनजीटी के नाम पर, नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल के नाम पर, छोटे जो व्यापारी थे जो खदानों में काम करते थे या जिनकी छोटी फैक्ट्रियां चलती थी, उनको उजाड़ करके पिछले 6 साल से 7 साल से इस प्रयास में कि कैसे अदाणी को कोयला लुटा दिया जाए। ये बिजली का नया कानून ला करके अदाणी को पावर में फिट करना चाहते हैं, बिजली में फिट करना चाहते हैं। ये सारे के सारे हथकंडे अपना रहे हैं इस तरीके से। अब कल इन्होंने स्टेडियम का नाम जो मोदी जी के नाम से किया है, देश का ध्यान बटाना चाहते हैं। ये बड़ी बड़ा देश की दुर्दशा करने की स्थिति है। और ये बहुत गलत फहमी है इनको कि लोग थक जाएंगे उब जाएंगे। अरे यार क्या बात कर रहे हो, हम तो 6 महीने वही फसल बो लेते हैं, 6 महीने रुक के और गेहूं की फसल काटी और 6 महीने बाद धान की फसल काटी, वापस फिर गेहूं बो लेते हैं। वही जिंदगी भर हमारी पीढ़ियां यही करती आ रही। हमने थोड़े दिन पहले बाजरा काटा था और 2-3 महीने बाद फिर बरसात होगी तो हम फिर बाजरा बोलेंगे, उसी बाजरा के खेत में फिर जाएंगे। ये हमें क्या थका देंगे, क्या उबा देंगे? हमें हमारी तो पीढ़ियां नहीं उबी, जमीन से मोह है, जमीन से लगाव है। दूसरी बात, एक समझने की बात और है। मैं आपके चैनल के माध्यम से कहना चाहता हूं कि जो नौजवान पहले नौकरी कॉलेज में तलाशता था, स्कूल में तलाशता था, फैक्ट्री में तलाशता था, उद्योग में तलाशता था, जो रियल एस्टेट में तलाशता था, वो सारे धंधे फेल हो गए, तो अल्टीमेटली खेती में ही रोजगार तलाशना पड़ेगा। इसलिए हमारे नौजवान इस आंदोलन से जुड़े हुए। दिख रहा है तो बाप वाला खेत ही दिख रहा है। बाप वाला खेत ये, वहीं तो रोटी मिलेगी, वहीं रोजी मिलेगी, बाप वाला खेत ही तो है सब कुछ। मैं इंटरव्यू देख रहा था किसी का, कि बता रहे कि लॉकडाउन में सब कुछ बंद था, मंदिर गुरुद्वारे सब बंद थे, लेकिन एक मंदिर गुरुद्वारा खुला था, वो थे हमारे खेत। तो अब क्या होगा किसान का भविष्य? सर, मैं आपको राजस्थान से निकाल के जो है वाया हरियाणा भी मैं पंजाब लेके चलता हूँ। पहले हरियाणा में आपका नेक्स्ट डोर है एलनाबाद एरिया, चौधरी अभय सिंह चौटाला का, उन्होंने जो है इस्तीफा दे दिया है। अब वहाँ के क्या समीकरण है वो बाद में बात करते हैं। ये बताइए कि उससे जो खट्टर सरकार पर कुछ प्रेशर बिल्ड हुआ है या वैसे ही चल रहा है जैसे चल रहा था? खट्टर सरकार पर प्रेशर हो ना हो, चौधरी साहब ने कुल मिला के अपनी स्थिति क्लियर कर दी कि जी जी भाई उसमें हम कोई दो राय तो नहीं। अकेले हैं, विधानसभा में सुनोगे नहीं तो किसानों के लिए हम इस्तीफा देंगे, सड़क पर उतरेंगे। तो मैं समझता हूँ ये उनके उनका एक क्रांतिकारी कदम था। पुनिया साहब, अब आपके पुराने साथी भी मैं ज़्यादा बात नहीं है, अगर जब ये कानूनों का ड्राफ्ट आया था, अगर जब कानून बनने शुरू हुए थे उस वक्त हरसिमरत कौर बादल अगर इस्तीफा दे देती, तो आज की जो श्रोमणी अकाली दल की स्थिति है पंजाब में उससे बेटर होती, आप समझते हैं इस बात को? नहीं, मैंने तो विधानसभा में नवंबर में कह दिया था, अभी हरसिमरत कौर इसलिए इस्तीफा दे के भागी है कि उनकी राजनीतिक जमीन खिसक गई थी। जी, अभी तो जी उन्होंने उन्होंने एक पाप किया है, उस बिल को पास करवाने जी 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 उस बिल को पास करवाने का उन्होंने पाप किया है, लेकिन वो क्षमा मांग इसलिए मांग रहे हैं कि उन्होंने इस्तीफा दे दिया, तो जी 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 उनको माफ भी कर देंगे। जी पुनिया साहब, अभी एक सवाल जी ये है कि तो लोग इस काले कानून को
पास करवाने में शामिल थे, आज भी माफी नहीं मांग रहे। वो हमारे 200 किसानों की शहादत से, उनके खून से हाथ रंगे हुए। जी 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 तो हमारी छीन लेने के प्रयास में शामिल है। जी, किसानी और खिलाफ किसानों और खेती वालों से वोट लेकर के उनको बर्बाद करने के षड्यंत्र में शामिल है। उनको न तो कभी भविष्य माफ करेगा, न कभी इतिहास माफ करेगा। जी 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 पुनिया साहब, 2022 में इलेक्शन आ रहे हैं पंजाब में, दूसरी स्टेटों की बात बाद में करते हैं, पंजाब से सबका ये सबका जो नाता जुड़ा हुआ है वो ये पूछ रहे हैं कि सिचुएशन क्या होगी, क्योंकि अब जो हालात है वो कैप्टन साहब के भी एंटी इनकम्बेंसी हो जाते हैं, और जो श्रोमणी अकाली दल है वो कुछ तो बटा हुआ है, और कुछ ये कानूनों की वजह से हालात जो है वो पहले वाली है नहीं है। तो इसमें आपको लगता है कि आम आदमी पार्टी अपना आधार बना रही है वहां पे? मैं पंजाब के बारे में ज्यादा राजनीतिक संबंध नहीं रखता, मेरा आना जाना कम रहता है, पर मैं एक चीज जानता हूँ जी कि वहां जो अभी नगर पालिका के नगर परिषद के चुनाव हुए, तो वहां एक कॉन्स्टिट्यूशन में सारे निर्दलीय जीते, वो भी ट्रैक्टर के निशान से। जी जी वो आनंदपुर साहब जी, हाँ जी, ट्रैक्टर के निशान से। तो मैं समझता हूँ अगर कोई ट्रैक्टर के निशान वाली पार्टी खड़ी होगी पंजाब में तो सारी सीट वही जीतेगी। जी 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 पुनिया साहब, आखिर में अगर आप कुछ संदेश देना चाहते हैं, क्योंकि आपके एरिया के यहाँ लोग बहुत हैं पंजाब के, आप कोई संदेश देना चाहते हैं? मैं तो एक बात ये कहना चाहता हूँ, अमेरिका में जितने भी लोग हमारे बैठे हैं, हमारे मुल्क की मिट्टी की सौगंध जिनको आ रही है जी, जिनको इस मिट्टी से प्यार है जी, वो जरिए तन मन धन से मदद करिए इस आंदोलन को, इस किसान पंचायतों को, बचाइए अपने मुल्क के किसान को। जी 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 मुल्क के सरमाएदार, बड़े सरमाएदार जो बड़े पूंजीपति के गिरफ्त में है, उनके उनके राज बना हुआ है दिल्ली में, वो राज ने सिर्फ जमीने छीन रहा है जी। वो हमसे हमारा उबत, हमारी सांस्कृतिक विरासत छीन लेना चाहता है जी। ये मुल्क हिंदू सिख ईसाई सब प्यार से रहने वाले लोग थे, यहाँ आजादी की लड़ाई सबने प्यार से मिलकर के लड़ी थी जी। इस मुल्क की ये है कि यहाँ यह हर 30 किलोमीटर के बाद संस्कृति बदल जाती है, बदल जाती जी। और भाषा जी, ऐसी परिस्थिति में मैं सब साथियों से, बाहर बैठे साथियों से निवेदन करना चाहता हूँ हाथ जोड़ करके जी, जी, कि आप अपने मुल्क को बचाने के लिए जो भी मदद कर पाए मदद करिए। मैं समझ रहा हूँ ये बात जनप्रतिनिधि होने के नाते, ये तीनों खेती के कानून, आवश्यक सेवा वस्तु अधिनियम, मंडी तोड़ने का कानून, MSP कानून, और ये जो जो कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग का कानून है, ये तीनों कानून हमारे लिए बहुत खतरनाक हैं जी। हमारी जमीन छीन लेंगे, हमें इसको बचाना है। बचाने के लिए सबको अपनी जो भी आहुति दे सकते हैं इस आंदोलन में, ये आह्वान है, इसमें आहुति दें। आप लोगों ने मेरी बात को सुना, बहुत बहुत धन्यवाद। और मैं तो एक बात लास्ट में कहना चाहता हूँ जी, पंजाबी में गुरु गोविंद सिंह की कहावत है, टीडी दे नाल बाज लड़ावा ताई गुरु गोविंद सिंह कहलावा जी, जी। ये जी, तो भाई हिंदुस्तान की हुकूमत से पंजाबियों ने एक लड़ाई शुरू की, वो पूरे हिंदुस्तान में फैल गई है, और बहुत ही सम्मान के साथ सिख समाज का नाम पूरी शहादत के साथ लोग लेंगे और पीढ़ियों लेंगे, और कहेंगे कि जिस दिन मुल्क को, खेती को छीन लेना चाहता था, उस दिन सरदारी खड़ी हुई जत्थीबंदियों के साथ, और गुरु गोविंद सिंह और भगत सिंह को याद दिलवा दिया उन लोगों ने, सरदार उद्धम सिंह को याद दिलवा दिया उन लोगों ने, जो जनरल डायर को जाकर के इंग्लैंड में गोली ठोक के आया था, और जो हंसते हंसते फांसी पर सुखदेव भगत सिंह राजगुरु चढ़ गए थे फांसी के फंदे पर, उन लोगों की याद दिला दी। और जो अनुशासन है आंदोलन में, ये अनुशासन ही हमारी ताकत है, इस ताकत को बरकरार रखेंगे। और नौजवान भाई बहन, छात्र नौजवान सब, और बुजुर्ग, और जो भी बाहर हमारे साथी काम के लिए गए हुए हैं, पढ़ने के लिए गए हुए हैं, रोजगार के लिए गए हुए हैं, वो तन मन धन से हमारी इन संघर्षों में मदद करेंगे। आप सब साथियों का बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद जी। बलवान पूनिया जी, आपने हमारे लिए वक्त निकाला, हम आभारी हैं जस पंजाबी के पूरे नेटवर्क की तरफ से, और आपको हमारी तरफ से बहुत बहुत शुभकामनाएं आपके आने वाले फ्यूचर के लिए। धन्यवाद। खम्मा घणी सर। राम राम सर। राम राम। दर्शकों, इसी बलवान पूनिया बादरा कॉन्स्टिट्यूएंसी तो MLA साडे राजस्थान दे, ते उन्हां दे विचार तुसी सुने हुणे आ, ते आपां मिलदे हां एक छोटी जी ब्रेक तो बाद। इसे तरह बने रहो जस पंजाबी ते।
स्वागत जी तुहाडा सारयां दा फेर प्रोग्राम ओपन प्लेटफॉर्म जस पंजाबी ते। मैं तुहाडा गुरलाल हाजिर हुंदा हां ट्यूसडे वेंसडे थर्सडे शाम नूं 9 बजे पैसिफिक टाइम साडे कैलिफोर्निया स्टूडियो तों। दर्शको साडे नाल जुड़े सीगे बादरा तों MLA बलवान पूनिया जी, उन्होंने आपदे विचार सांझे कीते ते आपां अगे वधाउने आ प्रोग्राम नूं। दर्शको कि पिछले 24 घंटे जो आप लास्ट प्रोग्राम किया बहुत कुछ नवीं खबरां बड़े भखदे मुद्दे भी सामने आए, पर तीन मुद्दे जोड़े मैं थोड़े तो साझे करना चाहता और तिना चो तीन क्वेश्चन भी उभर के आते हैं, तुम अपना विचार साझा जरूर कर सकते हो। पहला मुद्दा यह है दर्शको कि अज 91वां दिन है बड़िया किसान अंदोलन दिल्ली की बरूहों के उत्ते बड़िया महापंचायत हो रही ने, रैलियां हो रही ने, खास करके मेरी होम सिटी पदमपुर डिस्ट्रिक्ट श्री गंगानगर च बहुत वड्डी हो रही है महापंचायत किसानों की। उत्ते राकेश टिकैत जी भी शायद पहुँचण, बलवीर सिंह राजेवाल, गुरनाम सिंह चडूनी सब उत्थे पहुँचण। मेरा गल है कि ये चल रहा अंदोलन चल रहा, पर उहदे विच हर आउट ऑफ पंजाब जिनी भी स्टेट है सारे जुड़ के काम कर रहे हैं, पर दो गल्लां सामने आईयां जिहड़ियां है कि फस्ट जिहड़े पंजाब दी किसान लीडरशिप है, मैं दूजी राजनीतिक लीडरशिप की गल नहीं कर रहा, जिहड़ी किसान लीडरशिप है उहदे विच थोड़े थोड़े तलखी नज़र आई आपस विच और थोड़ियां थोड़ियां जिहड़ियां कंसोहां एक दूजे के खिलाफ आउण लग गईआं। तुसीं कोशिश करो तो इहनूं एनालाइज करके आपका आंसर जरूर दिओ आपदे आप नूं या इत्थे क्वेश्चन कर कॉल करके आपदे विचार रखियो कि इह चीज़ां किसान अंदोलन नूं ढाल आ सकदियां कि नहीं। आपां किसी का पर्टिकुलरली नाम नहीं लै रहे पर फिर भी अड्ड अड्ड आ रही। और दूसरा जिहड़ा दूजा विषय जिहड़ा दर्शकों मैनू ये बड़ा भखदा मुद्दा पिछले 24 तो 48 घंटे का कि करीब करीब 24,400 करोड़ की फसल खास करके इन दिनों कणक होंदी है वो पंजाब तो सेंटर गौरमेंट चकती है। उन्होंने यह अनाउंस कर दिता है सेंट्रल गौरमेंट ने कि यह कणक की जिहड़ी फसल आ इहदी जिहड़ी जो भी फसल असी चकांगे इहदी सीधी अदायगी किसानां दे बैंक खातियां दे विच होऊगी। बड़ी चंगी गल है जे उस हिसाब नाल देखिए तां चंगी गल है, किसान नूं सीधे पैसे बन जाते हैं। पर गल यह है कि पंजाब आढ़ती एसोसीएशन ने इस चीज़ के उत्ते पंजाब गौरमेंट नूं घेरिया, उन्होंने कहा कि यह मसला पहला पैसे सानू आने चाहिए आ, वो आपकी जगह सही है। उन्होंने रीजनिंग मैं तुहानू हुणी दस दिना, पर उन्होंने वार्निंग दी है कि जे 30 मार्च 31 मार्च तक यह मसला सैट ना होया तो 1 अप्रैल तो वह भी अंदोलन शुरू कर देंगे। ये उन्होंने पंजाब गौरमेंट नूं कहा। उन्होंने जोड़े खदशे ने रीजनिंग ने वह कहें कि साढ़े जोड़े एडवांस पेमेंट किसानों वाल गई हुई है वो सानू वापस कि आऊगी, नंबर वन। नंबर टू वह कहें कि असी भी घर चलाना, साडा भी बिजनेस आ, सानू जी आड़त लगती है जेडे सानू 4 पैसे बचते वो किधर जाऊगी, नंबर टू। नंबर थ्री जेडे मंडी कर्मचारी होंगे ने चाहे पल्लेदार भाईचारा हो या कोई होर हो गिन लें जिन्हें भी चुंगी वाले हो जी पेमेंट है वह सारी कट्टी जाऊगी। बेसिकली जी APFC मंडिया ने वह डिसकनैक्ट हो जाएगियाँ। खदशे जोड़े आड़ती भाईचारे के बहुत आप जी का सही ने कि जी एडवांस पेमेंट किसी किसानों वाल गई है फिर उन्होंने किसानों के मगर जाना पेगा और पेमेंट लैनी पेगी। ये बेसिकली जे तुम सोचो कई बंद वलवले ने दिमाग कि एक गौरमेंट की एक चाल हो सकती है कि इनू आप कमज़ोर किदा करना है, इसनों आप जो किसान अंदोलन है उन्होंने कमज़ोर किदा करना कि जे उन्हों की पेमेंट उन्होंने खात्या सीधी चलेगी तो किसान दिल्ली दियां बरूहां तो उठ के आपके घर चल जाएंगे। खास करके MSP की प्राइस तो जो उपर एक बार या दो बार या 3 साल या 4 साल सैट भी देंगे तो वह अंदोलन खत्म करने की चाल भी हो सकती है। नंबर वन जोड़े आड़ती समाज की जी कंप्लेन है आपकी जगह सही है, तुम आपका विचार जरूर रखियो फोन करके। दर्शको तीसरा जोड़ा अहम भखदा मुद्दा पंजाब तो ही है पुट्टा जिहड़ी कि पंजाब यूनिवर्सिटी टीचर एसोसीएशन तो दूजी PFUCT आ जिहड़ी पंजाब फैडरेशन ऑफ यूनिवर्सिटी एंड टीचर्स ऑर्गेनाइजेशन, उन्होंने अज बहुत वड्डा रोष मुजहरा किया अंदोलन किया पंजाब यूनिवर्सिटी चंडीगढ़ च। कुछ रोष मुजहरे जो है मोहाली तो हुशियारपुर के भी होए, क्यों होए? क्योंकि पंजाब गौरमेंट ने पिछले शुक्रवार को जिहड़ा 7वां वेतन आयोग है जड़ा अपने UGC वालों किया गया यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन वालों सैट किया गया 7वां वेतन कमीशन वेतन जड़ा पे कमीशन का जड़ा वह लागू करने तो मना कर दिता। उस की होगा कि जड़े उन्होंने डीरेल कर दिता यह जड़ा पूरा प्रोग्राम है, उस होगा कि जड़े असिस्टेंट प्रोफेसर रखे जाएंगे
उन्होंने जी उन्हों की बनती तनखा नहीं दी जाऊगी। और मैं कितने आंकड़े पढ़ रहा कि सिर्फ तो सिर्फ 4,000 नवे प्रोफेसर महीने की तनखा 4,000 रुपया, जेडे कि जो क्वालिफाई प्रोफेसर की गल करिए 60 तो 70 तो 80 हज़ार रुपया महीना भी बना। मेरा क्वेश्चन है कि वह कितने उन्होंने सैटअप होंगे या कितने उन्होंने जो जी पे आनती है कितने एग्रीमेंट होंगे वह बाद दल ने। जे गौरमेंट इस तरह ही चलती रही कि जोड़े आने वाली पीढ़ी आ डिमोरलाइज नहीं हो जूगी कि असी बहुत बच्चों का शौक हों कि असी लैक्चरार बनना, बहुत बच्चों का शौक हों कि असी हो सकता असी कोशिश करिए डीन तक जाइए प्रिंसीपल तक जाइए, पर जे यही म्यार रहा पे पद्धर 4,000 का उस तो बाद कॉन्ट्रैक्ट बेस कि असी 8-9 महीने तक जो सैशन चलते काम करो ना तो उस तो बाद छुट्टियां दे दित्तियां जाणगियां 3 महीने दियां तो उस विच तुहानू पे भी नहीं किया जाऊगा। वो चीज़ा कि बच्चों ने डिमोरलाइज ना करनियाँ कि इस लाइन च ना जाओ, नंबर वन। नंबर टू खदशा यह होजूगा कि मान लो किसी मजबूरी के मारे कोई बंदे आ भी जाते हैं तो उन्होंने शिक्षा का जड़ा अपनी शिक्षा का लैवल की होगा, पद्धर की होगा, वह की गां पढ़ाउणगे तो उन्होंने वह किहड़े माइंड सैट नाल पढ़ाउणगे, बड़े वड्डे खदशे ने। दर्शकों तुसीं आपदे विचार इन्हां तिन्हां इशूआं ते मैनूं कॉल करके जरूर जाहर कर सकते हो। दर्शकों एक चंगी गल यह हुई अज जो बीतिया कल है लुधियाना पुलिस ने एक ऐप शुरू की है गुमशुदा ऐप, क्योंकि पिछे जे आप देखिए खास करके जोड़े महानगर ने दिल्ली बॉम्बे छड़ के आप जी अपनी नॉर्थ इंडिया की बैल्ट चल जाइए पंजाब दे विच चंडीगढ़ लुधियाना जलंधर पटियाला अमृतसर उस बच्चे गुम होने का या कोई जिहड़े बजुर्ग आपका रस्ता भुल जाते उन्हें गुमशुदा होने का बहुत ज़्यादा केसिस वध रहे सी। अज लुधियाना शहर लुधियाना पुलिस ने एक ऐप लॉन्च की है, बड़े मेहनत ना ऐप बनाई है कि उहदे उत्ते जे तुसीं क्लिक जे कोई बच्चा या बजुर्ग तुहानू नहीं मिल रहा कुछ घंटिया तो या एक दिन तो तुसीं पुलिस रिपोर्ट जगह उस ऐप ते उस बंदे दी उस बच्चे दी पूरी जानकारी डाउनलोड कर देनी है तो इमीडिएटली नियरले विलेजेस यानी कोले गावां पिंडां दे विच सारे शहर दे विच ते नाल दी नाल पुलिस कोल भी पूरी इनफॉर्मेशन पहुँच जूगी। जे तुसीं फोटो पा दिंदे तो बहुत ही छेती इस चीज़ का लाभ हो सकता कि वह जिहड़ा गुआचिया बंदा या बच्चा लभ्या जा सके। दर्शको एक आपां जिहड़े तीन क्वेश्चन है इहदे मैं तुहाडे आंसर जरूर लऊंगा, पर आपां एक छोटी जी ब्रेक ले लईए, ब्रेक तो बाद मिलते हैं। स्वागत जी तुहाडा सारयां दा फेर प्रोग्राम ओपन प्लेटफॉर्म जस पंजाबी ते, मैं हाजिर हुन्ना ट्यूजडे वैनसडे थर्सडे शाम नूं 9 बजे पैसिफिक टाइम साढ़े कैलिफोर्निया स्टूडियो तो। दर्शकों अपने नाल कॉलर जुड़ गए ने पन्नू साहब, आपां उन्हां दे विचार लै के प्रोग्राम इस तरह कंटिन्यू करांगे। सत श्री अकाल पन्नू साहब, तुसीं ऑन एयर हो जी, स्वागत तुहाडा प्रोग्राम च। सत श्री अकाल जी पन्नू साहब, अज दे जिहड़े तीन क्वेश्चन हैगे आ उहदे उत्ते पहला क्वेश्चन यह आ कि बहुत वधिया किसान अंदोलन चल रहा आ, थां थां ते रैलियां हो रही। एज फॉर योर इनफॉर्मेशन तुहानूं मेरे तो पहला पता होना कि अपने होम टाउन पदमपुर दे विच भी अज रैली मां पंचायत हो रही है, वधिया चल रहा। पर पंजाब दे जिहड़े किसान लीडर ने, मैं किसान लीडरां दी गल रहा राजनीतिक लीडरां दी उहनां दी नहीं गल कर रहा, उन्होंने थोड़िया थोड़िया कंसोआं थोड़ी थोड़ी फ्रिक्शन आनी शुरू हो गई है या ये गलत फहमियां भी फैलाइया जा सकदिया जा हो रही होने ने, पर ये जड़े वलवले ने सारे दर्शकों के किसी का आ जाता कि किसान अंदोलन में थोड़ी धार लगेगी। पहला क्वेश्चन तो यह है। दूसरा क्वेश्चन पन्नू साहब यह है कि सेंट्रल गौरमेंट करीब करीब 24,400 करोड़ की फसल खरीदी है, बेसिकली हूँ तो कणक ही आई हुई है, तो उन्होंने अनाउंस करता कि सीधी तो सीधी किसानों के खाते दे विच जाऊगी। उहदे उत्ते जिहड़ी पंजाब आढ़ती एसोसीएशन ने एक आपदा कंप्लेन दर्ज कराई है पंजाब गवर्नमेंट नूं कि जे 31 मार्च तक इहदा कोई हल ना कढ़िया गया तो वह भी अंदोलन करनगे, उन्हां दी कंप्लेन आपदी जगह सही है। वह कहिंदे कि जे मान लो किसी किसान ने साडे तो एडवांस पेमेंट ली है तो असीं उहदे मगर किद्दां जावांगे, नंबर वन। नंबर टू उन्होंने उन्हां दा कारोबार भी है, बच्चे है, उन्हां नूं जिहड़ी आढ़त उन्होंने जोड़ा उन्होंने कमीशन बनना वो उत्ते उन्होंने आपका घर भी चला दुकान भी चलानी, तो बाकी के जिन्हें कर्मचारी मंडी च होंगे उन्होंने तनखाह भी देनिया,
ਤੇ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੀ ਲੱਗਦਾ? ਦੂਸਰਾ ਕਿ ਇੱਕ ਖਦਸ਼ਾ ਜ਼ਾਹਰ ਕੀਤਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਕਿ ਸ਼ਾਇਦ ਸੈਂਟਰ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਇਦਾਂ ਕਰਕੇ ਜਿਹੜਾ ਕਿਸਾਨ ਅੰਦੋਲਨ ਹੈ ਉਹਨੂੰ ਵੀਕ ਕਰਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰ ਰਹੀ ਹੈ ਕਿ MSP ਜਾਂ ਉਸ ਤੋਂ ਵੱਧ ਰੇਟ ਦੇ ਕੇ ਸਿੱਧੇ ਖਾਤਿਆਂ 'ਚ ਪਹੁੰਚਾ ਕੇ ਕਿਸਾਨਾਂ ਨੂੰ ਘਰੇ ਜੀ ਤੋੜ ਦਿੱਤਾ ਜਾਵੇ। ਨੰਬਰ 3 ਸਰ, ਪੂਟਾ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਪੰਜਾਬ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਟੀਚਰ ਐਸੋਸੀਏਸ਼ਨ ਅਤੇ ਪੀਫਿਕਟ ਆ ਜਿਹੜੀ ਪੰਜਾਬ ਫੈਡਰੇਸ਼ਨ ਆਫ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਐਂਡ ਟੀਚਰਸ ਔਰਗਨਾਈਜੇਸ਼ਨ ਨੇ ਅੱਜ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਅੰਦੋਲਨ ਕੀ ਇੱਕ ਆਪਦਾ ਜਲਸਾ ਕੀਤਾ ਪੰਜਾਬ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਤੇ ਕੁਛ ਮੋਹਾਲੀ ਅਤੇ ਹੁਸ਼ਿਆਰਪੁਰ ਵੀ ਹੋਏ ਅਤੇ ਕਿਉਂਕਿ ਪੰਜਾਬ ਗੌਰਮੈਂਟ ਨੇ ਪਿਛਲੇ ਫਰਾਈਡੇ ਪਿਛਲੇ ਸ਼ੁੱਕਰਵਾਰ ਜਿਹੜਾ UGC ਦਾ ਜਿਹੜਾ 7ਵਾਂ ਜਿਹੜਾ ਪੇ ਕਮਿਸ਼ਨ ਆ ਉਹਨੂੰ ਡੀਰੇਲ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਹੈ। ਉਹਦੇ ਮਤਲਬ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਅਸਿਸਟੈਂਟ ਪ੍ਰੋਫੈਸਰ ਲੱਗਣਗੇ ਉਹ ਛੋਟੀ ਤੋਂ ਥੋੜ੍ਹੀ ਤਨਖਾਹ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲੱਗਣਗੇ। ਉਹ ਅਗਰੀਮੈਂਟ ਡਿਸਐਗਰੀਮੈਂਟ ਕਿੱਥੇ ਹੁੰਦਾ ਬਾਅਦ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਨੇ, ਪਰ ਜਿਹੜਾ ਖਦਸ਼ਾ ਜਿਹੜਾ ਡਰ ਜ਼ਾਹਰ ਹੋ ਰਿਹਾ ਹੋਇਆ ਕਿ ਕੀ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਨਾਲ ਜਿਹੜੀ ਆਉਣ ਵਾਲੀ ਪੀੜ੍ਹੀ ਹੈ ਉਹ ਡਿਮੋਰਲਾਈਜ਼ ਨਾ ਹੋ ਜੂਗੀ, ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਬੱਚੇ ਪੜ੍ਹ ਰਹੇ ਅਤੇ ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ ਲਾਈਨ 'ਚ ਜਾਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਨੇ। ਹਾਂਜੀ ਪੰਨੂ ਸਾਹਿਬ, 3 ਕੁਸ਼ਚਨ ਚਾਨਣਾ ਪਾਓ ਜੀ। ਜੀ, ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਕਿਸਾਨਾਂ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਅੰਦੋਲਨ ਪੰਜਾਬ 'ਚੋਂ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਇਆ ਸੀਗਾ ਉਹ ਦਿੱਲੀ ਪਹੁੰਚਿਆ ਔਰ ਕੰਮ ਪੂਰੀ ਕੰਟਰੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਭਾਰਤ ਦੇਸ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਫੈਲਦਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਲੰਮਾ ਅੰਦੋਲਨ ਹੋਣ ਕਰਕੇ ਜਥੇਬੰਦੀਆਂ ਦੇ ਹੋ ਸਕਦਾ ਕੁਛ ਵਿਚਾਰਕ ਮਤਭੇਦ ਹੋਣ, ਪਰ ਜੇ ਇਹ ਜਥੇਬੰਦੀਆਂ ਆਪਸ ਵਿੱਚ ਕਿਸੇ ਗੱਲ ਤੇ ਕੋਈ ਕਿੰਤੂ ਪਰੰਤੂ ਕਰਦੀਆਂ ਨੇ ਜਾਂ ਕਿਸੇ ਦੇ ਮਾੜੇ ਨੂੰ ਮਾੜੀ ਸੰਗਿਆ ਦਿੰਦੀਆਂ ਨੇ ਜਾਂ ਕਿਸੇ ਦੇ ਮਾੜੇ, ਇਹਦਾ ਬੁਰਾ ਅਸਰ ਪਵੇਗਾ। ਵੇਲਾ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਜਥੇਬੰਦੀਆਂ ਨੂੰ, ਇਸ ਅੰਦੋਲਨ ਨੂੰ ਸਾਰੀ ਦੁਨੀਆ ਬਾਹਰ ਤੋਂ ਅੱਖ ਰੱਖ ਕੇ ਵੇਖ ਰਹੀ ਆ। ਚਾਹੀਦਾ ਇਹ ਆ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਖਿਆਲ ਰੱਖਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਸਾਰੀ ਦੁਨੀਆ ਵੇਖਦੀ ਹੈ ਔਰ ਇੱਕ ਮਿਸਾਲ ਬਣਦਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਇਹ ਲੰਬਾ ਅੰਦੋਲਨ, ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਜਥੇਬੰਦੀਆਂ ਨੂੰ ਛੋਟੇ ਮੋਟੇ ਜਿਹੜੇ ਵਖਰੇਵੇਂ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਭੁੱਲ ਕੇ ਇਕਜੁੱਟਤਾ ਦਾ ਇੱਕ ਸਾਰ ਸੰਦੇਸ਼ਾ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਜਾਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ। ਦੂਸਰੀ ਗੱਲ ਤੁਸੀਂ ਕੀਤੀ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਕਿਸਾਨਾਂ ਨੂੰ ਜਿਹੜੀ ਖਰੀਦੀ ਜਾਣੀ ਫਸਲ ਹੈ ਉਹਦੀ ਪੇਮੈਂਟ ਡਾਇਰੈਕਟ ਕਿਸਾਨ ਦੇ ਬੈਂਕ ਖਾਤੇ 'ਚ ਜਾਏਗੀ, ਇਸ ਕਦਮ ਨਾਲ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਸਾਡਾ ਬਣਿਆ ਹੋਇਆ ਸਿਸਟਮ ਹੈ ਕਿਸਾਨਾਂ ਦਾ, ਆੜ੍ਹਤੀਆਂ ਦਾ, ਪੱਲੇਦਾਰਾਂ ਦਾ, ਮੰਡੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੀ ਲੇਬਰ ਹੈ, ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਬਣਿਆ ਆ ਰਿਹਾ ਸਿਸਟਮ ਹੈ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਵਖਰੇਵਾਂ ਪੈਦਾ ਹੋ ਜਾਏਗਾ। ਇਹ ਵੀ ਇੱਕ ਸੋਸ਼ਲ ਡਿਸਟੋਰਟ ਦੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਅੱਗੇ ਅਸਰ ਪਾਵੇਗਾ ਜੀ। ਔਰ ਕਿਉਂਕਿ ਕਿਸਾਨਾਂ ਨੇ ਸਾਰਾ 6 ਮਹੀਨੇ ਤੱਕ ਇਹਨਾਂ ਆੜ੍ਹਤੀਆਂ ਤੋਂ ਬੈਂਕ ਦੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ATM ਦੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਥੋੜ੍ਹੇ ਥੋੜ੍ਹੇ ਪੈਸੇ ਲੈ ਕੇ ਵਿਆਹ ਸ਼ਾਦੀਆਂ ਵਾਸਤੇ, ਲੋਕਲ ਦੀਆਂ ਗਰਜ਼ਾਂ ਵਾਸਤੇ ਚੱਕੇ ਹੁੰਦੇ ਆ। ਜੇ ਸਿੱਧੀ ਪੇਮੈਂਟ ਕਿਸਾਨ ਨੂੰ ਚਲੀ ਗਈ ਤਾਂ ਇਹ ਆੜ੍ਹਤੀਆ ਜਿਹੜਾ ਵਰਗ ਹੈ ਇੰਨੇ ਲੋਕ ਜਿਹੜੇ ਉਹ ਕਿੱਥੇ ਜਾਣਗੇ, ਉਹ ਕਿੱਦਾਂ ਆਪਣੀ ਰਿਕਵਰੀ ਕਰਨਗੇ ਜੀ ਜੀ ਜੀ। ਔਰ ਇਹ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਵਖਰੇਵਾਂ ਵਧੇਗਾ ਔਰ ਇੱਕ ਇੱਕ ਨਵਾਂ ਡਿਸਕੋਰਸ ਜਿਹੜਾ ਇਸ ਸਮਾਜ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੈਦਾ ਹੋ ਜਾਏਗਾ। ਤੁਸੀਂ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਗ੍ਰਾਂਟ ਕਮਿਸ਼ਨ ਦੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ, ਜਿਹੜੇ 7ਵੇਂ ਪੇ ਕਮਿਸ਼ਨ ਪੰਜਾਬ 'ਚ ਲਾਗੂ ਹੋਣੇ ਆ। ਜਿਹੜੇ ਮੋਸਟਲੀ ਟੀਚਰ ਕਾਲਜਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹ ਅੰਡਰ ਪੇਡ ਨੇ ਜੀ। ਜੇ ਆਪਾਂ 7ਵੇਂ ਕਮਿਸ਼ਨ ਦੀ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਗ੍ਰਾਂਟ ਕਮਿਸ਼ਨ ਦੀ ਜਿਹੜਾ 1 ਜਨਵਰੀ 2016 ਤੋਂ ਲਾਗੂ ਹੋਣਾ ਹੈ ਉਹਦੇ ਮੁਤਾਬਕ ਅਸਿਸਟੈਂਟ ਪ੍ਰੋਫੈਸਰ ਦੀ ਤਨਖਾਹ 29,900 ਅਤੇ 8,000 ਗ੍ਰੇਡ ਪੇ ਪਲੱਸ DA ਅਤੇ ਹਾਊਸ ਰੈਂਟ ਮਿਲਣਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਐਸੋਸੀਏਟ ਪ੍ਰੋਫੈਸਰ ਨੂੰ 49,200 ਬੇਸਿਕ ਪੇ ਅਤੇ 9,000 ਗ੍ਰੇਡ ਪੇ, ਫੁੱਲ ਪ੍ਰੋਫੈਸਰ ਨੂੰ 53,000 ਬੇਸਿਕ ਪੇ ਅਤੇ 10,000 ਗ੍ਰੇਡ ਪੇ, ਔਰ ਜਿਹੜੇ ਸੀਨੀਅਰ ਪ੍ਰੋਫੈਸਰ ਜਾਂ ਨੈਸ਼ਨਲ ਪ੍ਰੋਫੈਸਰ ਜਾਂ VC ਲੈਵਲ ਦੇ ਆ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ 67,000 ਪੇ ਮਿਲਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਆ, ਜੋ 7ਵੇਂ ਪੇ ਕਮਿਸ਼ਨ ਦੀਆਂ ਰਿਕਮੈਂਡੇਸ਼ਨ ਆ ਜਿਹੜੀਆਂ ਪੰਜਾਬ 'ਚ ਲਾਗੂ ਨਹੀਂ ਹੋਈਆਂ, ਜਿਹੜੀਆਂ ਕਿ 5 ਸਾਲ ਪਹਿਲਾਂ ਲਾਗੂ ਹੋ ਜਾਣੀਆਂ ਚਾਹੀਦੀਆਂ ਸੀ, ਹਰਿਆਣਾ ਸਟੇਟ 'ਚ ਲਾਗੂ ਹੋ ਰਹੀਆਂ। ਜੇ ਪੰਜਾਬ 'ਚ ਨਵੇਂ ਭਰਤੀ ਟੀਚਰਾਂ ਨੂੰ ਥੋੜ੍ਹੇ ਪੈਸੇ 'ਤੇ ਅੰਡਰ ਪੇਡ 'ਤੇ ਰੱਖਿਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਤਾਂ ਬੜੀ ਮੰਦਭਾਗੀ ਖਬਰ ਹੈ। ਸਾਡਾ ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ ਦਾ ਸਿਸਟਮ ਅੱਗੇ ਬੜਾ ਡਾਊਨ ਚਲਾ ਗਿਆ, ਇਸੇ ਕਰਕੇ ਸਾਡੇ ਸਟੂਡੈਂਟ ਬਾਹਰ ਦਾ ਰੁੱਖ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਔਰ ਸਾਡੀ ਸਿੱਖਿਆ ਦਾ ਪੱਧਰ ਬਹੁਤ ਨੀਵਾਂ ਚਲਿਆ ਜਾਏਗਾ ਔਰ ਇਸ ਘਾਟੇ ਤੋਂ, ਇਸ ਸਿੱਖਿਆ ਤੋਂ ਅਸੀਂ ਵਾਂਝੇ ਰਹਿ ਜਾਂਗੇ, ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਆਮ ਨਾਗਰਿਕਾਂ ਦਾ ਇਹ ਮੂਲ ਅਧਿਕਾਰ ਹੈ। ਪੰਨੂ ਸਾਹਿਬ, 2 ਕੁਐਸਚਨ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਵਿੱਚੋਂ ਉੱਠ ਖੜ੍ਹੇ ਹੋਏ ਨੇ। ਨੰਬਰ, ਜੇ ਮੈਂ ਪਹਿਲੇ ਕੁਐਸਚਨ ਵੱਲ ਜਾਵਾਂ ਕਿ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਥੋੜ੍ਹੇ ਵਲਵਲੇ ਨੇ ਕਿ ਜਿਹੜੀ ਸੈਂਟਰਲ ਗੌਰਮੈਂਟ ਕਹਿ ਰਹੀ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਖਾਤਿਆਂ 'ਚ ਪੈਸੇ ਸਿੱਧੇ ਭੇਜ ਦੇਣੇ ਆ ਉਹਦੇ ਨਾਲ
ਜੇ MSP ਤੋਂ ਉੱਪਰ ਥੋੜੇ ਜਿਹੇ ਪੈਸੇ ਆ ਗਏ ਤੇ ਕਿਸਾਨ ਦਿੱਲੀ ਦੀਆਂ ਬਰੂਹਾਂ ਤੋਂ ਉੱਠ ਕੇ ਆਪਦੇ ਘਰਾਂ ਨੂੰ ਆ ਜਾਣਗੇ ਤੇ ਇਹ ਕੋਈ ਗਿਨੀ ਮਿਥੀ ਇੱਕ ਰਣਨੀਤੀ ਹੋ ਸਕਦੀ ਆ? ਇਹ 'ਚ ਕਿੰਨੀ ਕੁ ਸੱਚਾਈ ਜਾਪਦੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜੀ? हो सकता भी गवर्नमेंट सोचती हो भी ये वर्क करेगी, पर किसान कानून इस दृष्टि ना देखते हैं कि हो सकता पहले एक दो साल ऐ लगे कि इन्हों अपनी फसल का मुल ज्यादा मिलता नजर आवे, पर जो फैक्ट किसान आप खुद दसते हैं कि आने वाले दिनों च जे एक साल वध भी पैसे मिल गए तो उदो बाद जो APMC है जो एग्रीकल्चर प्रोड्यूस मार्केटिंग कारपोरेशन मंडियां खत्म हो गई, इंफ्रास्ट्रक्चर खत्म हो गया, आड़ती दुकाना बंद करके चले गए, लेबर डिस्प्लेस हो गई, तो फिर जो कारपोरेट बंदे ने जो व्यापारी ने वो मन मर्जी का भा देंगे। इस गल नूं किसान समझते ने और इसे बेस से ही वह अंदोलन लड़ रहे हैं और मैनू नहीं लगता कि किसान इस झांसे के फसणगे। जी जी पन्नू साहब, क्वेश्चन मेरे ये दो तीन ये भी तो जेडे UGC वाला यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन वाला क्वेश्चन मेरे दो तीन होर आ गए हैं, लेकिन अज अपने को टाइम थोड़ा, मैं इस सब्जेक्ट दोबारा लेके आऊँगा, हो सकता नैक्सट वीक तो आप डिस्कस होर करांगे। ताड़ा बहुत बहुत धन्यवाद तुसीं साडे नाल जुड़े, अगेन ताड़ा धन्यवाद जी, मेहरबानी जी। दर्शकों, इस डॉक्टर चरणजीत सिंह पन्नू ते आपां मिलदे हां कि छोटे जे ब्रेक तो बाद, इसे तरह बने रहो जस पंजाबी ते। स्वागत जी तुहाडा सारिआं दा फेर ओपन प्लेटफॉर्म प्रोग्राम जस TV ते। मैं तुहाडे रूबरू हुणा ट्यूजडे वैनसडे थर्सडे शाम नूं 9 बजे पैसिफिक टाइम। दर्शकों, बहुत सारिया गल्लां ने जिहड़ियां मैं तुहाडे नाल शेयर करनिया मंगदा, जिदा कि पांडुचेरी दे विच राष्ट्रपति शासन लागू हो गया, उत्तर प्रदेश दे विच बहुत मंदभागी घटना वापरी बीते कल, ते होर बहुत चीज़ां जिदा सोशल मीडिया ते नवीं गाइडलाइनस आ गई ने जिहड़ियां कि आपां भंडदे रहने हर वेले अपनी गौरमेंट्स नूं, पर जे उहदी डिटेल्स जाओ मैं जाके एक एक चीज़ पढ़ी उहदे विच बहुत ही फायदेमंद ने, उहदियां उस बाबत तुहाडे नाल गल्लां जरूर करूँगा। पर अपने नाल कालर जुड़ गए ने बाजवा साहब, उन्होंने विचार लैके आप कंटिन्यू करते प्रोग्राम को। जी बाजवा साहब, बहुत बहुत स्वागत तुहाडा साडे प्रोग्राम दे विच। हाँ जी हाँ जी, सत श्री अकाल जी पनाल साहब। सत श्री अकाल बाजवा साहब, सत श्री अकाल, स्वागत जी तुहाडा। अज शॉर्ट ही रखा है क्योंकि टाइम अज तुहाडा वो बहुत चंगा, तुसीं जिहड़े तुहाडे अपनी स्टेट दे पूनिया बलवंत साहब जिहड़े एमएलए आए सी, उन्होंने बहुत बहुत चंगा विस्तार पूर्वक दस्या। तो हुण आपां आउने आ तुहाडे तिन्नां सवालां ते। जी जी जी, जिहड़ा पहले सवाल दा आंसर था पूनिया साहब ने बहुत चंगा दित्ता वी, जिहड़ा किसानां दे विच अपने थोड़ी तलखी है पंजाब वालिआं च, उह बहुत चंगी तरह उहनां ने, देखो जदों तुसीं उहनां नूं पुछिआ वी तुहानूं पंजाब दी सियासत बाबत की पता, हां जी उहनां कहा वी मैनूं सियासत बाबत नहीं बहुत पता, पर मैनूं सिखां दी कुछ हिस्टरी जिवें गुरु गोबिंद सिंह दी उहनां ने मैंशन कीती, भगत सिंह दा नां लिया, अपने ऊधम सिंह ना नाम लिया, तो उन्होंने दसिया कि जिहड़ा ये हिस्टरी एक बन गई है ते सिखां नूं पंजाबियां नूं ते स्टेट ऑफ पंजाब नूं याद रखा जाऊगा भई जदों ये सेंटर ने 3 बिल बनाए सी तो उत्थों जिहड़ी पहली विरोधता शुरू हुई वो पंजाब तो हुई और वह किवें लोगों ने उन्होंने फॉलो किया। पर फिर वेखो रैड फोर्ट इंसीडेंट तो बाद सिखां दी होर बड़ी ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਸਪੋਰਟ ਕੀਤਾ ਪੰਜਾਬੀ ਲੀਡਰਾਂ ਨੂੰ, ਦੂਜਿਆਂ ਨੂੰ ਵੀ, ਨਹੀਂ ਇਹ ਠੀਕ ਹੈ। ਪਰ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਵੇਖੋ ਇੱਕ ਤਾਂ ਸਾਡਾ ਪਤਾ ਲੱਗਿਆ ਉਹ ਤੇ ਇੱਕ ਗੱਲ, ਪਰ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਸਾਡੇ ਤੇ ਇੱਕ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀ ਵੀ ਬਹੁਤ ਬਣ ਗਈ ਹੈ ਸਿੱਖ ਲੀਡਰਸ਼ਿਪ ਤੇ, ਜਿਹੜੀ ਸਪੈਸ਼ਲੀ ਇਹ ਫਾਰਮਰਸ ਦੀ ਹੈ, ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮਾੜੀ ਮੋਟੀ ਛੋਟੀ ਮੋਟੀ ਗੱਲ ਨੂੰ ਸੱਦ ਕੇ ਦੱਸ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਹ ਪਾਸੇ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਔਰ ਇਹ ਬੜੀ ਲੀਡਰਸ਼ਿਪ ਰੋਲ ਨੂੰ ਨਿਭਾਉਣ, ਕਿਉਂਕਿ ਹੁਣ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਗੱਲ ਇੱਥੋਂ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚੀ ਹੈ, ਕੋਈ ਪਿੱਛੇ ਹਟਣਾ, ਕੋਈ ਲੜਨਾ, ਕੋਈ ਇੱਥੇ ਆਪਣਾ ਡਿਫਰੈਂਸ ਆਫ ਓਪੀਨੀਅਨ ਇਹ ਸਾਰਟ ਆਊਟ ਕੀਤੇ ਜਾ ਸਕਦੇ, ਕੋਈ ਐਸੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਸੋ ਇਹ ਤਾਂ ਗੱਲ ਇੱਥੇ ਹੋ ਗਈ ਜੀ। ਬਾਬਾ ਸਾਹਿਬ, ਮੈਂ ਵੀ ਬੈਠਾ ਸੋਚ ਰਿਹਾ ਸੀ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਲਓ ਸਰਦਾਰ ਬਲਬੀਰ ਸਿੰਘ ਰਾਜੇਵਾਲ ਜਾਂ ਗੁਰਨਾਮ ਸਿੰਘ ਚਡੂਨੀ ਜਾਂ ਹੋਰ ਨੇਤਾ ਲੈ ਲਓ, ਡੱਲੇਵਾਲ ਸਾਹਿਬ ਲੈ ਲਓ, ਦਰਸ਼ਨਪਾਲ ਜੀ, ਜਿਹੜਾ ਉਮਰ ਦਾ ਪੜਾਅ ਆ ਅਤੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਐਡਾ ਵੱਡਾ ਉਹਨਾਂ 'ਤੇ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀ ਹੋਰ ਵੱਧ ਗਈ ਹੈ, ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਪ੍ਰੈਸ਼ਰ ਹੈਂਡਲ ਕਰਨਾ ਕੋਈ ਸੌਖੀ ਜਿਹੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ। ਉਹ ਦੇਖੋ ਜੀ, ਉਹ ਸੀਜ਼ਨਡ
ਲੀਡਰ ਹੈ ਹਾਂ ਜੀ ਹਾਂ ਉਹ 30 ਸਾਲ ਹੋ ਗਏ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਹਨਾਂ ਚੀਜ਼ਾਂ 'ਚ ਲੱਗਿਆ ਗੱਲ ਤੁਹਾਡੀ ਠੀਕ ਹੈ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀ ਬਹੁਤ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਹ ਸਾਰੀ ਸਮਝ ਹੈ ਜੇ ਕੋਈ ਸਾਡੇ ਵਰਗਾ ਹਾਲੇ ਕੋਈ ਇਮੋਸ਼ਨਲ ਹੋ ਕੇ ਸਾਨੂੰ ਆਪਣੇ ਇਮੋਸ਼ਨਸ ਨੂੰ ਕੰਟਰੋਲ 'ਚ ਰੱਖਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਲੰਮੀ ਲੜਾਈ ਹੈ ਇਹ ਕੋਈ ਐਵੇਂ ਨਹੀਂ ਗੀ ਇਹ 45 ਮਿੰਟ ਕਬੱਡੀ ਦਾ ਖੇਡ ਨਹੀਂ ਗਾ ਇਹ ਇੱਕ ਲੰਮਾ ਘੋਲ ਆ ਤੋ ਹੁਣ ਦੂਜੇ ਆਪਾਂ ਆਉਂਦੇ ਹਾਂ ਉਹਦੇ ਤੇ UGC ਤੇ ਕਾਰਨ ਉਹਦਾ ਇਹ ਹੈ ਇੱਕ ਤਾਂ ਪੈਸਾ ਘੱਟ ਕਿਸੇ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਮਿਲਣਾ ਚਲੋ ਇਹ ਕੋਈ ਗੁਨਾਹ ਨਹੀਂ ਹੈ ਪਰ ਇੱਕ ਕਿਸਮ ਦਾ ਗੁਨਾਹ ਹੈ ਕਿ ਜਦੋਂ ਇੱਕ 10+ ਬਾਅਦ 10+2 ਦੇ ਬਾਅਦ ਜਾਂ ਤੇ ਉਹ 6 ਸਾਲ ਕਰਕੇ ਮਾਸਟਰਸ ਕਰੇ ਜਾਂ ਉੱਤੇ 10 ਸਾਲ ਲਾ ਕੇ PhD ਕਰੇ ਪਰ ਮੁੜ ਕੇ ਤੁਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਦਿਓ ਉਹ 4,000 ਜਾਂ 5,000 ਰੁਪਇਆ ਅੱਜ ਇੰਡੀਆ ਦਾ ਸੈਂਟਰ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਦਾ ਪੰਜਾਬ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਡੇਲੀ ਪੇਡ ਵਰਕਰ ਹੈ ਅਨਸਕਿਲਡ ਕੋਈ ਪੜ੍ਹਾਈ ਨਹੀਂ ਉਹਦੀ ਉਹਨੂੰ ਵੀ 350 ਤੋਂ 400 ਰੁਪਇਆ ਦਿਹਾੜੀ ਦਾ ਮਿਲਦਾ ਤੋ ਹੁਣ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਹੁੰਦਾ ਕੀ ਹੈ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਬੜਾ ਵੱਡਾ ਸਾਈਕੋਲੋਜੀਕਲ ਇੰਪੈਕਟ ਪੈਂਦਾ ਪੜ੍ਹਿਆ ਲਿਖਿਆ ਬੰਦਾ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਵਰਥਲੈਸ ਫੀਲ ਕਰਦਾ ਉਹਦੇ ਪੇਰੈਂਟਲ ਰਿਲੇਸ਼ਨਸ ਖਰਾਬ ਹੁੰਦੇ ਆ ਉਹ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਬਿਲਕੁਲ ਨਿਕੰਮਾ ਸਮਝਦਾ ਔਰ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਜਿਹੜੇ ਮੈਟ੍ਰੀਮੋਨੀਅਲ ਇਸ਼ੂਜ਼ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਵਿੱਚ ਵੀ ਟ੍ਰਬਲ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਸੋ ਇੱਕ ਸੋਸ਼ਲ ਇਹ ਕਿਸਮ ਦਾ ਸੋਸ਼ਲ ਜਿਹੜਾ ਕਿਸੇ ਦਾ ਅਗਰ ਮਾਰਨਾ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਤੋ ਬਹੁਤ ਪੜ੍ਹੇ ਲਿਖੇ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਕਹੋ ਬਈ ਤੈਨੂੰ ਤਾਂ ਮੈਂ ਕੁਛ ਵੀ ਨਹੀਂ ਤੈਨੂੰ ਤਾਂ ਮੈਂ 5,000 ਰੁਪਏ ਦੇ ਲੈਣਾ ਤੋ ਇਸ ਕਰਕੇ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਯੂਥ ਤੁਹਾਡਾ ਵੈਲਥ ਹੈ ਇੱਕ ਕੰਟਰੀ ਦਾ ਉਹਨੂੰ ਹਾਈ ਸਟੀਮ ਚ ਰੱਖੋ ਉਹਦਾ ਸਟੀਮ ਨਾ ਗਿਰਾਓ ਜਿਵੇਂ ਸਾਡੇ ਬੱਚੇ ਹੈ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਬੜਾ ਸਾਨੂੰ ਬੜੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਹੌਸਲਾ ਅਫਜ਼ਾਈ ਕਰਨੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ ਨਾ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇੱਕ ਕਿਸਮ ਦੀ ਤਾਂ ਕੰਡੈਮਨੇਸ਼ਨ ਹੈ ਉਹਦੀ ਡਿਗਰੀ ਦੀ ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਤੀਜੀ ਗੱਲ ਆਉਂਦੇ ਹਾਂ ਆੜਤੀਆਂ ਤੇ ਦੇਖੋ ਬਾਕੀ ਤੁਸੀਂ ਬਹੁਤ ਵਿਸਥਾਰ ਨਾਲ ਦੱਸਿਆ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਵੀ ਦੱਸਿਆ ਪੰਨੂ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਵੀ ਦੱਸਿਆ ਦੇਖੋ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਆਫ ਇੰਡੀਆ ਨੇ 3 ਬਿੱਲਾਂ 'ਚ ਇਹ ਐਗਰੀਕਲਚਰ ਪ੍ਰੋਡਿਊਸ ਕਿਵੇਂ ਹੋਣੀ ਹੈ ਕਿਵੇਂ ਵਿਕਣੀ ਹੈ ਕਿਵੇਂ ਇਹਦੀ ਪ੍ਰਾਈਸਿੰਗ ਹੈ ਕਿਵੇਂ ਇਹਦੀ ਸਟੋਰੇਜ ਹੈ ਕਿਵੇਂ ਇਹਨੇ ਹੈਂਡ ਚੇਂਜ ਕਰਨੇ ਹੈ ਫਾਰਮਰ ਤੋਂ ਟ੍ਰੇਡਰ ਕੋਲ ਤੇ ਟ੍ਰੇਡਰ ਤੇ ਕੰਜ਼ੂਮਰ ਕੋਲ ਇਹ ਸਭ ਕੁਛ ਹੀ ਬਦਲ ਦਿੱਤਾ ਇਹ ਆਪਾਂ ਇੱਕ ਲਾਈਨ 'ਚ ਇਹ ਦੱਸ ਦਿੰਦੇ ਹੁਣ ਇਹਦੇ 'ਚ ਜਿੱਥੇ ਆੜਤੀਆ ਆਉਂਦੇ ਆ ਆੜਤੀਆ ਦਾ ਬੜਾ ਸਦੀਆਂ ਦਾ ਕਿ ਡੈਕੇਡਸ ਦਾ ਇੰਡੀਆ 'ਚ ਇਹ ਬੜਾ ਪੁਰਾਣਾ ਇੱਕ ਇਹ ਹੈਗਾ ਸੰਬੰਧ ਔਰ ਦੇਖੋ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਫਾਇਦੇ ਬੜੇ ਹੈ ਅੱਜ ਮੈਂ ਪੜ੍ਹਦਾ ਸੀ ਬਈ ਆਂਧਰਾ ਪ੍ਰਦੇਸ਼ 'ਚ MSP ਹੈ ਨਹੀਂ ਗੀ ਉੱਥੇ ਇੱਕ ਮਿਰਚਾਂ ਦੀ ਮੰਡੀ ਹੈ ਗੁੰਟੂਰ ਜਗ੍ਹਾ ਹੈ ਕੋਈ ਗੁੰਟੂਰ ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ ਉੱਥੇ ਉਹ ਜਦੋਂ ਇਹ MSP ਹਟ ਗਈ ਹਾਂਜੀ ਤੇ ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਆੜਤੀਆ ਜਾਂ ਜਿਹੜਾ ਦੂਜਾ ਬੰਦਾ ਕਮਿਸ਼ਨ ਏਜੰਟ ਹੈ ਹਾਂਜੀ ਉਹ ਜਿਹੜਾ 2% ਮੰਡੀ ਦਾ ਟੈਕਸ ਹੈ ਪਹਿਲੀ ਤਾਂ ਗੱਲ ਹੈ ਉਹ ਜ਼ਿਮੀਦਾਰ ਨੂੰ ਪੈਂਦਾ ਹਾਂਜੀ ਅੱਜ ਦੇ ਦਿਨ 'ਚ ਉਹ FCI ਨੂੰ ਪੈਂਦਾ ਸੀ ਜੀ ਪਰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਉਹ ਆੜਤੀਆ ਨੂੰ ਖਤਮ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ ਕਿਉਂਕਿ ਆੜਤੀਏ ਇੱਕ ਕਿਸਮ ਦੇ ਔਨ ਗਰਾਊਂਡ ਫੋਰਸ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਫਾਰਮਰ ਨੂੰ ਫਸਲ ਨੂੰ ਵੇਚਣ ਵਾਲੇ ਨੂੰ ਟਰੇਸ ਕਰਦੀ ਹੈ ਔਰ ਸੰਬੰਧ ਬਣਾ ਕੇ ਰੱਖਦੀ ਹੈ ਜੀ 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 ਅਗਰ ਹੁਣ ਮੇਰੀ ਕੰਪਨੀ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਫਿਰ ਵੀ ਇਹ ਬੰਦੇ ਰੱਖਣੇ ਪੈਣਗੇ ਪੰਜਾਬ 'ਚ ਹਰਿਆਣੇ 'ਚ ਦੂਜੇ 'ਚ ਜੋ ਕੰਟਰੈਕਟ ਲਿਖਣੇ ਆ ਫੋਰਸ ਤਾਂ ਰੱਖਣੀ ਪੈਣੀ ਹੈ ਅੱਛਾ ਹੁਣ ਗੱਲ ਆਈ ਵੀ FCI ਜਾਂ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਇਹਨੂੰ ਕਿਉਂ ਹਟਾਉਂਦੀ ਹੈ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ MSP ਦੇ ਉੱਤੇ 8.5% ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ 13% ਪੈਸੇ ਵਾਧੂ ਦੇਣੇ ਪੈਂਦੇ ਆ ਡਿਪੈਂਡਿੰਗ ਅਪਾਨ ਸਟੇਟ ਟੂ ਸਟੇਟ GST VAT ਦੂਜੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨੂੰ ਲਾ ਕੇ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਨੂੰ ਇੱਕ ਗੱਲ ਤੇ ਥੋੜ੍ਹੀ ਜਿਹੀ 'ਚ ਮੈਨੂੰ ਟਰਬਲ ਹੈ ਠੀਕ ਹੈ ਅਗਰ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਨੇ ਸਿਸਟਮ ਨੂੰ ਰੀਵੈਂਪ ਕਰਨਾ ਹੈ ਰੀਫਾਰਮ ਕਰਨਾ ਕਰੇ ਪਰ ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਨਹੀਂ ਸਮਝ ਆਉਂਦੀ ਕਿ ਅਗਰ ਆੜਤੀਏ ਦਾ ਕਮਿਸ਼ਨ ਜਿਹੜਾ 2.5% ਉਹ ਖਤਮ ਹੋ ਜਾਏਗਾ ਤੁਹਾਡੀ ਮਾਰਕੀਟ ਮੰਡੀ ਫੀਸ ਖਤਮ ਹੋ ਜਾਏਗੀ ਤੁਹਾਡਾ ਸੈਸ ਜਿਹੜਾ ਸਟੇਟ ਲਾਉਂਦੀ ਹੈ ਉਹ ਜੇ ਖਤਮ ਹੋ ਜਾਏਗਾ ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਪੈਸਾ ਬਚਣਾ 8% ਉਹ ਜ਼ਿਮੀਦਾਰ ਨੂੰ ਕੀ ਦੇਣਾ ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ ਤਾਂ ਲਿਖੋ ਜਾਂ ਫਿਰ MSP ਗਾਰੰਟੀ ਕਰ ਦੇਣ ਹਾਂਜੀ ਜਾਂ ਤਾਂ ਉਹਨੂੰ ਲਿਖਿਆ ਜਾਏ ਨਾ ਜੀ ਵੀ ਅਗਰ ਅਸੀਂ ਪ੍ਰਾਈਵੇਟ ਲਿਆਵਾਂਗੇ 4% ਜ਼ਿਮੀਦਾਰ ਨੂੰ ਮਿਲੂ ਹੁਣ ਦੂਜੀ ਇਹ ਚੀਜ਼ ਹੈ ਇਹ ਬਿੱਲ ਬਣਨ ਲੱਗਿਆ 2020 'ਚ ਜਿਹੜੀ ਕਣਕ ਦੀ ਕੀਮਤ ਹੈ ਜਾਂ ਜਿਹੜੀ ਦੂਜੀ ਕੀਮਤ ਹੈ ਉਹ ਕਿਸੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਤਾਂ ਮਿਨੀਮਮ ਮਿਥ ਕੇ ਹੀ ਚੱਲੇ ਗਏ ਨੇ ਜੀ ਮਿਨੀਮਮ ਜਿਹੜੀ ਚੀਜ਼ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਉਸ ਕੀਮਤ ਨੂੰ ਚੁੱਕ ਕੇ ਲੈ ਜਾਓ ਫਰਜ਼
ਕਰੋ 2009 ਚ ਹਾਂਜੀ ਤੇ ਮੁੜ ਕੇ ਉਹ ਤਾਂ ਬੜਾ ਵੱਡਾ ਘਾਟਾ ਜੀ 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 ਸੋ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਮਿਨੀਮਮ ਸਪੋਰਟਸ ਪ੍ਰਾਈਸ ਹੈ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਜਿਹੜੀ ਚੱਲ ਰਹੀ ਸੀ ਉਹਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਚੱਲੋ ਅੱਗੋਂ ਕੋਈ ਚੰਗਾ ਰਿਫਾਰਮ ਲਿਆਓ ਜਿਹਦੇ ਜ਼ਿੰਮੇਦਾਰ ਵੀ ਸੋਚੇ ਵੀ ਮੈਨੂੰ 2-3% ਇਹਦੇ ਉੱਤੇ ਮਿਲਣਾ ਗੌਰਮੈਂਟ ਨੇ ਬਚਾਉਣਾ ਪਰ ਦੂਜੀ ਫਿਰ ਇਹ ਗੱਲ ਹੈ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਇੱਕ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਕੱਟ ਕੇ ਦੂਜੇ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਦਿੰਦੇ ਜੇ ਤੇ ਦੈਟ ਇਜ਼ ਦੈਟ ਵਿਲ ਕ੍ਰੀਏਟ ਡਿਸਟਰਬੈਂਸ ਜ਼ਿੰਮੇਦਾਰ ਨੂੰ ਦੋ ਦੁਆਨੀ ਦੇ ਦਿੱਤੀ ਤੇ ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਵਿਚਾਰੇ ਦੂਜੇ ਆੜਤੀ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵੀ ਪਰਿਵਾਰ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਵੀ ਸਾਰਾ ਖਰਚ ਹੈ ਜ਼ਿੰਦਗੀ 'ਚ ਔਰ ਇਹ ਕਿਸਮ ਦੇ ਸਾਡੇ ਟਾਈਮ ਟੂ ਟਾਈਮ ਬੈਂਕਰ ਹੈ ਵਿਦਆਊਟ ਐਨੀ ਸਾਡੀ ਕੋਈ ਲਿਮਿਟ ਨਹੀਂ ਬੈਂਕ ਨੂੰ ਕੋਈ ਕਾਗਜ਼ ਪੱਤਰ ਨਹੀਂ ਉਹ ਸਾਨੂੰ ਪੈਸੇ ਦੇ ਦਿੰਦੇ ਆ ਸੋ ਇਸ ਕਰਕੇ ਬੜੇ ਬੜੇ ਐਕਸਪਰਟਸ ਨੇ ਵੀ ਕਿਹਾ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਆੜਤੀਆ ਸਿਸਟਮ ਹੈ ਇਹਨੂੰ ਕੋਈ ਡਿਸਟਰਬ ਕਰਨ 'ਚ ਐਟਲੀਸਟ ਅੱਜ ਦੇ ਦਿਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੰਡੀਆ ਇਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਤਿਆਰ ਨਹੀਂ ਹੈ ਇਹ ਮਾਰਕੀਟ ਨਾਲ ਸਾਨੂੰ ਇਹਦੇ ਕੋਈ ਜਿਵੇਂ ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਕਹੀਦਾ ਕੋਈ ਪਾਇਲਟ ਪ੍ਰੋਜੈਕਟ ਬਣਾ ਕੇ ਕੋਈ ਰਿਸਰਚ ਕਰਕੇ ਕੋਈ ਡੇਟੇ ਕੱਢ ਕੇ ਮੁੜ ਕੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਦੱਸਣ ਅਗਰ ਇਹ ਚੰਗਾ ਹੋਏਗਾ ਤਾਂ ਕੌਣ ਨਹੀਂ ਅਗਰ ਮੈਨੂੰ $4 ਵੱਧ ਮਿਲਦੇ ਆ ਤਾਂ ਆਈ ਵਿਲ ਗੋ ਫਾਰ ਇਟ ਬਾਜਵਾ ਸਰ ਇਹਦੇ ਉੱਤੇ ਨਾ ਇੱਕ ਕੁਐਸਚਨ ਹੋਰ ਆ ਜਾਂਦਾ ਕਿ ਮੈਂ ਇਹਦਾ ਸੈਗਮੈਂਟ ਅੱਗੇ ਵਧਾਊਂਗਾ ਅਗਲੇ ਹਫ਼ਤੇ ਜਾਂ ਫਿਰ ਕਿਸ ਦਿਨ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਡਿਸਕਸ ਕਰੂੰਗਾ ਕਿ ਐਡੀ ਵੱਡੀ ਵਰਕਫੋਰਸ ਕਿੱਥੇ ਜਾਊਗੀ ਉੱਤੇ ਕਰਾਂਗੇ ਪਰ ਅੱਜ ਆਪਣਾ ਟਾਈਮ ਥੋੜ੍ਹਾ ਕਲੋਜ਼ ਦੇ ਨੇੜੇ ਆ ਅਤੇ ਆਪਾਂ ਇਸ 'ਤੇ ਡਿਸਕਸ ਅਗਲੇ ਸੈਗਮੈਂਟ 'ਚ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰਾਂਗੇ ਤੁਹਾਡਾ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਤੁਸੀਂ ਸਾਡੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ 'ਚ ਜੁੜੇ ਇੱਦਾਂ ਹੀ ਜੁੜਦੇ ਰਹੋ ਜੀ ਧੰਨਵਾਦ ਤੁਹਾਡਾ ਬਾਜਵਾ ਸਾਹਿਬ ਹਾਂਜੀ ਧੰਨਵਾਦ ਜੀ ਥੈਂਕ ਯੂ ਜੀ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਦਰਸ਼ਕੋ ਅੱਜ ਦਾ ਟਾਈਮ ਆਲਮੋਸਟ ਫਿਨਿਸ਼ ਹੈ ਅਤੇ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡਾ ਗੁਰਲਾਲ ਤੁਹਾਡੇ ਤੋਂ ਇਜਾਜ਼ਤ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹਾਂ ਕਿ ਪੋਜ਼ਿਟਿਵ ਨੋਟ 'ਤੇ ਇਹ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਕਿ ਆਪਾਂ ਹਰ ਵੇਲੇ ਭੰਡਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਇੰਡੀਆ ਗੌਰਮੈਂਟ ਨੂੰ ਅੱਜ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਅਨਾਊਂਸ ਕੀਤਾ ਕਿ 60 ਸਾਲਾਂ ਤੋਂ ਉਮਰ ਉੱਪਰ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ ਫ੍ਰੀ ਵੈਕਸੀਨ ਦਿੱਤੀ ਜਾਏਗੀ ਬਹੁਤ ਸੂਨ ਜਦੋਂ ਵੀ ਅਵੇਲੇਬਿਲਟੀ ਬਣੂਗੀ ਆਪਦਾ ਪੂਰਾ ਖਿਆਲ ਰੱਖਿਓ ਮੈਨੂੰ ਗੁਰਲਾਲ ਨੂੰ ਦਿਓ ਇਜਾਜ਼ਤ ਤਦ ਤੱਕ ਕੇ ਲਈ ਰੱਬ ਰਾਖਾ ਨਮਸਕਾਰ ਅਦਾਬ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਅਤੇ ਸ਼ਬਾ ਖੈਰ